हेलो हाय फ्रेंड्स, आज देख सकते हैं कि मैं करेले ग्रो बैग में लगा रखी हूँ और 8 फुट ऊपर मैं इसको रस्सी से इसे लगा करके इसे चढ़ाई हूँ करेले को। और पहली बार में तो कीड़े खा गए, एक ही करेला आया था। दूसरी बार तो वीडियो नहीं बना पाई थी, लेकिन तीसरी बार मैं तोड़ी हूँ तो 2 लोग के लिए 2 तो काफ़ी है। और 3-4 और करेले रह गए, उसे छोड़ दी, अगली बार हार्वेस्टिंग करूँगी।